क्या तुमने कभी सोचा पक्षी को करंट क्यों नहीं लगता जबकि वो वायर पे बैठती है फिर भी? तो देखो, अगर मैं तुमको बोलूँ कि मैंने 2 गिलास लिया और दोनों में बराबर पानी भरा और बीच में एक पाइप लगा दिया, तो तुम ये भी जानते हो कि ना पानी इधर जाएगा ना उधर जाएगा, क्योंकि मैंने दोनों गिलास में बराबर पानी भरा है। लेकिन जैसे ही मैं एक गिलास में ज़्यादा पानी भरता हूँ तो वो दूसरे गिलास में जाने लगता है अपना बैलेंस बनाने के लिए। और मैं तुम्हें ये बता दूँ, इसी तरह करंट में भी होता है। क्या तुमने कभी सोचा इंसान को कैसे करंट लगता है? जब वो वायर और ज़मीन दोनों के टच में होता है तो वायर को अंदर भर भर के करंट और ज़मीन के अंदर बिल्कुल नहीं होता है। तो वायर को जगह मिल जाती है ज़्यादा से कम वाले जगह में जाने की। पक्षी क्योंकि अपने दोनों पाँव को वायर पे ही लगा के रखे रहते हैं, इसलिए वायर को पता लग जाता है कि मुझे घूम फिर के वहीं पे जाना है। सोचता है कि मैं इतना घूम फिर के क्यों जाऊँ, मैं सीधे सीधे ही चला जाता हूँ, क्योंकि करंट हमेशा आसान रास्ता ही चुनता है।